अगर आपने कभी मुंबई से अहमदाबाद सिर्फ 2 घंटे में ट्रैवल करने का सपना देखा है तो आपका सपना पूरा होने वाला है। चलो बुलेट ट्रेन के बारे में बात करते हैं। इंडिया की बुलेट ट्रेन मुंबई और अहमदाबाद को सुपरफास्ट स्पीड्स के लिए डिजाइन किए गए ट्रैक्स से जोड़ेगी। सोचो 500 किलोमीटर कवर करना एक क्रिकेट मैच से भी कम टाइम में। कंफी सीट्स, वाईफाई और सेफ्टी के लिए जापानीज टेक जैसे कूल फीचर्स के साथ यह ट्रेन कंफर्ट और स्पीड के बारे में है। यह सिर्फ ट्रैवल के बारे में नहीं है, यह प्रोजेक्ट जॉब्स बना रहा है और मेक इन इंडिया को बढ़ावा दे रहा है। तो क्या आप फ्यूचर की राइड के लिए रेडी हैं? हमें कमेंट्स में बताएं अगर आप इंडिया की पहली बुलेट ट्रेन में होंगे।